एक गाइस जैसा कि आप देख पा रहे हो ये है महिंद्रा एक्सयूवी 3XO MX1 का बेस मॉडल। तो गाइस आज मैं आपको बताने वाला हूँ जो इसमें इंजन के अंदर जो नॉइस की आवाज़ें आ रही थी, साउंड आ रही थी, वो कैसे सॉल्व हुई है, वो कैसे-कैसे मैंने इसको सॉल्व कराया है शोरूम में जाके, जो उन्होंने सर्विस सेंटर वालों ने क्या किया है इसके अंदर, वो सारी बातें आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो गाइस अगर आप चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अगर आप लाइक करना चाहो तो लाइक भी कर सकते हो, कुछ कमेंट भी अगर आप करना चाहो तो वो भी आप मुझे कर सकते हो। और गाइस अभी आपको पहले मैं इसकी ओल्ड जो साउंड है, जो इंजन के अंदर जो साउंड आ रही थी, ट्रैक्टर वाली जो साउंड आ रही थी, जैसे आपने कभी ट्रैक्टर की जो साउंड आती है वो सुनी हो आपने, जैसे टक टक करके आवाज़ें आती हैं, वो इसमें से आ रही थी, वो इंजन की जो साउंड थी। तो उसको मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा एक छोटी सी क्लिप में दिखा देता हूँ वो कैसी साउंड थी। तो गाइस आपने देख लिया होगा क्लिप में कि वो साउंड कैसी आ रही थी। तो गाइस अभी मैं आपको दूसरी क्लिप दिखाने वाला हूँ, जो अभी इसके अंदर जो इसका जो दिक्कत थी उसको सॉल्व करवाने के बाद जो दिक्कत सही हुई है, उसमें क्या अंतर आया है वो आप इसमें कंपेयर कर सकते हो। मैंने एक और क्लिप यहाँ पे आपको डाल के दिखा देता हूँ। तो गाइस जैसा कि आपने देखा जो ये वाली जो क्लिप थी और इससे पहले वाली जो क्लिप थी, उसमें और इसमें कितना डिफरेंस है। और गाइस आपको मालूम पड़ गया होगा कितना अंतर इसके अंदर आ गया है साउंड में। तो गाइस कई लोगों ने मुझे मेरे कमेंट सेक्शन में बताया था कि भैया आप सर्विस करवा लीजिए गाड़ी की और आपका जो इंजन है वो सही हो जाएगा, या फिर जो साउंड आ रही है वो रिफाइन हो जाएगी, मतलब कि कम हो जाएगी। तो गाइस मैंने सर्विस नहीं कराई है गाड़ी की, मैंने क्या कराया है, सर्विस सेंटर पे गया था मैं। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने पहले बोला कि भैया आपका जो साइलेंसर है वो नीचे से टच हो गया है। तो टच होने से क्या हुआ, उसका जो सीलिंग होती है, जो सील जो लगी होती है, जो कैप होती है, प्लेट होती है, एक पतली सी, इतनी पतली सी प्लेट होती है, वो वहाँ से क्या थोड़ा सा लूज हो गई है, जैसे नीचे से बढ़ गई थी गाड़ी मेरी। तो मुझे नहीं मालूम था कि ये बढ़ी है, क्या हुआ है। मैंने सोचा कि इंजन में से ही साउंड आ रही है, बट वहाँ पे जाके मुझे मालूम पड़ा कि जो साउंड है ये साइलेंसर की आवाज़ है, ये किसी भी चीज़ की आवाज़ नहीं आ रही है। तो वो जो साइलेंसर के अंदर जो भी यहाँ पे इंटैक्ट लगा है, वो वीडियो में यहाँ पे एक क्लिप आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। आप देख पा रहे हैं ये जो क्लिप है, इसमें आपको स्पर्श दिखाई दे रहा है कैसे टच हुआ है नीचे से साइलेंसर और कितना ये डैमेज हुआ है। तो गाइस साइलेंसर चेंज होने का जो कॉस्टिंग आ रहा था वो 5,000 रुपये कुछ आ रहा था, वो छोटे से पार्ट का था, फ्रंट पार्ट होता है। जो आपने ये पिचका हुआ जो आइटम देखा है, इतना सा जो आइटम है इसका ही पार्ट था वो, मतलब इतने से पार्ट का वो चार्ज था 5,000 कुछ रुपए। तो गैस मैंने क्या किया, उनको बोला कि भैया इसको चेंज मत करो और इसके अंदर जो पत्ती है जो आप लगाना चाहते हो वो लगा दो। 99 रुपए की वो पत्ती थी और उनका 200 कुछ रुपए का सर्विस चार्ज था। तो मतलब मुझे 300 कुछ रुपए का खर्चा पड़ा और मेरी जो ये साउंड है वो सेट हो गई, जैसे नई गाड़ी आई थी वैसी ही आवाज़ अब ये इसके अंदर से आ रही है। तो गाइस अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो पहले एक बार अपना साइलेंसर चेक कराएं कि अगर साइलेंसर में कुछ बढ़ गया है या फिर कुछ डैमेज हुआ है तो वो एक बार चेक करा लें। चेक कराने के बाद आपको मालूम पड़ जाएगा कि दिक्कत कहाँ आ रही है। अगर वो साइलेंसर कहीं से भिड़ा नहीं है, कुछ भी नहीं हुआ है, तो इंजन को एक बार चेक करा लें, ठीक है। तो गैस ये थी एक छोटी सी वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि इसके अंदर क्या दिक्कत थी और कैसे सॉल्व हो, और जो पहले वो साउंड आ रही थी वो कैसी साउंड थी और अब जो साउंड है वो कैसी आ रही है। तो गैस अगर आप चाहते हो कि मैं 3XO के ऊपर नई नई वीडियोस लेके आता रहूं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो में कमेंट भी कर देना कि आपको किस टॉपिक पे 3XO के ऊपर वीडियो चाहिए। तो गैस माइलेज भी आप चाहो तो माइलेज वीडियो में आपके लिए लेके आ सकता हूँ, जो जेन्युइन टैंक टू टैंक जो अपना माइलेज टेस्ट होता है वो माइलेज में भी यहाँ पे डाल सकते हो। कैसे बाय सब्सक्राइब, थैंक यू। फिर मिलते हैं किसी और नई लेटेस्ट वीडियो के साथ।